और हमने अभी थोड़ी देर पहले ट्रिक सीखी थी कि बाकी समय जब दिया होता है तो यहाँ पे इकाई अंक, यहाँ पर इकाई अंक और यहाँ पर अंश, इन दोनों को जोड़ने पर 10 होना चाहिए। तो क्या यहाँ पे 10 हो रहा है? नहीं हो रहा, ये तो है ही नहीं 2 10 पे। क्या यहाँ पे इकाई अंक और इन दोनों को जोड़ने पे 10 हो रहा है? नहीं हो रहा। यहाँ पे इकाई अंक और इन दोनों को जोड़ने पे 10 हो रहा है, इसका मतलब यही आंसर होगा। ठीक है, तो ऐसी ही ट्रिक देखने के लिए पूरी वीडियो आप जरूर देखें। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है अच्छे होंगे। और आज हम शुरू करने जा रहे हैं क्लॉक का एक चैप्टर है रीजनिंग का, और इसमें 2 पार्ट में वीडियो होगी पूरी। तो हम आज पार्ट 1 पढ़ रहे हैं, आप लोग पार्ट 2 भी देखें तभी चैप्टर कंप्लीट हो पाएगा। जैसे पिछला मैंने कैलेंडर वीडियो बनाया था, तो कैलेंडर की वीडियो तो बहुत सारे लोगों ने देखी, लेकिन पार्ट 2 वाली वीडियो बहुत कम लोगों ने देखी है। तो इस तरीके से पूरा चैप्टर कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो आप अगर देखें तो पूरा दोनों वीडियो देखें, कंप्लीट देखें, पार्ट 1 और पार्ट 2। आज जो मैं क्लॉक पढ़ाने जा रहा हूँ, इस क्लॉक की अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं क्वेश्चन की, तो पीडीएफ जो है वो हमें टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर फिनिक्स एकेडमी डीएस सर के नाम से आप सर्च कर सकते हैं। फिनिक्स एकेडमी डीएस सर के नाम से आप चैनल मिल जाएगा फिनिक्स एकेडमी का टेलीग्राम चैनल पे। और आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दी हुई है, तो वहां से भी आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। और इस क्लॉक की पूरी पीडीएफ आप और भी अच्छे से सवालों की प्रैक्टिस करना चाहें तो आप कर सकते हैं। इसके साथ ही हमारा फिनिक्स एकेडमी का ऐप भी आ गया है। आप प्ले स्टोर से जाकर या डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, वहां से फिनिक्स एकेडमी के नाम से ऐप है, उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत जल्दी हम उस पर ऑनलाइन लाइव क्लासेस लाने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ और तैयारी कीजिए अच्छे से। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लॉक या घड़ी। घड़ी में रीजनिंग में बेसिकली 4 टाइप होते हैं। 4 टाइप मतलब एक होता है इमेज के ऊपर क्वेश्चन, एक होता है इमेज के ऊपर क्वेश्चन। जैसे आपको क्वेश्चन दिया होगा कि एक घड़ी में 8:15 हो रहे हैं, तो दर्पण में देखने पर इसमें समय क्या होगा? या एक घड़ी को दर्पण में देखने पर 8:30 हो रहे हैं, तो इसका वास्तविक समय क्या होगा? तो उस इमेज के ऊपर क्वेश्चन आते हैं। दूसरे क्वेश्चन आते हैं एंगल के ऊपर। एंगल मतलब कोण के ऊपर क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन समय दिया जाता है इस 7:30 बजे, घंटे और मिनट की सुई के बीच का कोण कितना होगा? तो दूसरा टाइप हम पढ़ेंगे इसमें एंगल का। तीसरा टाइप होता है टाइम का। आपको एंगल दिया होगा 30 डिग्री का कोण, तो हमें टाइम निकालना होगा कि कितने बजे होगा, या 45 डिग्री का कोण कितने बजे होगा, तो हमें टाइम निकालना होगा। और चौथा टाइप होता है जिसमें होता है क्लॉक स्पीड। स्पीड जिसमें घड़ी 2 तरीके से, या तो स्लो हो जाती है या फास्ट हो जाती है। जैसे मंगलवार 8 बजे 3 मिनट पीछे थी, तो बुधवार 12 बजे 12 मिनट आगे हो गई, तो सही समय किस समय दर्शाया होगा। तो इस टाइप के जो क्लॉक के क्वेश्चन आते हैं स्पीड के ऊपर कि घड़ी या तो स्लो हो जाएगी या फास्ट हो जाएगी, तो चौथे टाइप में हम वो क्वेश्चन करते हैं। फिर इसके अलावा एक टाइप के क्वेश्चन और होते हैं जहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि घड़ी की सुइयाँ कितनी बार एक साथ होंगी, कितने बार 90 डिग्री का कोण बनाएंगी, कितने बार 180 डिग्री का कोण बनाएंगी, विपरीत दिशा में होंगी। तो एक टाइप वो और होता है। तो कुल मिलाकर हम 5 टाइप में पढ़ने वाले हैं क्लॉक अच्छे से। तो सबसे पहले मैं ले लेता हूँ इमेज के क्वेश्चन। इमेज में दर्पण प्रतिबिंब निकालने के लिए मैं डायरेक्ट भी सिखाऊंगा आपको कि डायरेक्ट कैसे निकाल सकते हैं, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा इसका कंसेप्ट समझ लेते हैं। तो प्रतिबिंब 2 तरह के होते हैं। एक तो होता है दर्पण प्रतिबिंब और दूसरा होता है जल प्रतिबिंब। दूसरा होता है जल प्रतिबिंब, या तो ठीक है।
तो ग्लास इमेज या उसकी वाटर इमेज जो बनाएंगे हम, वो दर्पण प्रतिबिंब या जल प्रतिबिंब, दो तरह के होते हैं। जैसे मान लीजिए मैं कोई एक आकृति बना लेता हूँ, आकृति जो इस टाइप की मान लेते हैं हम, कुछ ऐसी आकृति बनी हुई है, और इसका अगर हमें दर्पण प्रतिबिंब बनाना है तो वो इस साइड बनेगा, और जल प्रतिबिंब बनाना है तो वो इसका नीचे बनेगा। ठीक है, तो हम सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि यदि दर्पण प्रतिबिंब बनाना होता है तो ये दर्पण है, तो ये वाली आकृति जो है दर्पण से ऐसे मूव कर जाती है, ये आकृति दर्पण से ऐसे मूव कर जाती है। और उसमें होता क्या है, मेन बात ये होती है कि जो चीज़ दर्पण के पास होती है वो मूव करने के बाद दर्पण के पास ही रहती है। इसी प्रकार से यदि हम जल प्रतिबिंब निकालना चाहेंगे तो ये आकृति ऐसे मूव कर जाएगी, ये आकृति इस टाइप से मूव कर जाएगी। जैसे मैं इसको कराऊंगा तो ये वाला जो है वो ऐसे हो जाएगा और ऐसे बन जाएगा, और अगर मैं इसको मूव कराऊंगा तो ये ऐसे ही रहेगा। मैं एक और समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे मान लीजिए कोई वर्ड लिखा हुआ है ए एंड, इस टाइप से, और इसका अगर हमें दर्पण प्रतिबिंब निकालना है तो ये ऐसे मूव कर जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा डी, उल्टा बनेगा एन, एन और ये ए। जबकि जल प्रतिबिंब निकालना है तो ये ऐसे मूव कर जाएगा, तो ये बनेगा ए एन डी। आप देख रहे हैं जो चीज़ दर्पण की ओर है, जैसे दर्पण के पास में है डी तो पास में रहेगी, जो दूर है वो दूर रहेगी, जो बिल्कुल दूर है वो बिल्कुल दूर जाएगी। इसी प्रकार से मैं यहाँ से देखूँ ये आकृति, तो यहाँ पे दर्पण की ओर जो चीज़ है वो दर्पण की ओर रहती है, और जो चीज़ दर्पण से दूर होगी वो दूर जाएगी। तो ये ऐसे करके रिफ्लेक्ट हो जाती हैं चीज़ें। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब हम एक घड़ी का क्वेश्चन ले लेते हैं। एक घड़ी में दिया हुआ है कि एक घड़ी में 8:15 बजे हैं, एक घड़ी में 8:15 का समय हो रहा है, तो दर्पण में देखने पर इसमें क्या समय होगा। मैं एक एक करके बताता हूँ, पहले हम दर्पण वाला समझते हैं, फिर हम जल प्रतिबिंब समझते हैं। तो 8:15 बजने पर घड़ी में 8:15 बजे हुए हैं, तो हम बना लेंगे 12, 6, 3, 9 इस टाइप से। ये घड़ी बन गई हमारी। 8:15 बजेंगे तो छोटी सुई यहाँ पे, बड़ी सुई यहाँ पे। अब इसको अगर मैं दर्पण से बनाऊंगा तो ये घड़ी दर्पण से इस टाइप से मूव कर जाएगी यहाँ पे, तो यहाँ एक घड़ी बन जाएगी 12, 6, 3, 9, 10, 11, 1, 2। अब देखें जो सुई दर्पण की ओर है वो दर्पण की ओर ही रहेगी, जो सुई दर्पण से अगली तरफ है वो दर्पण की अगली तरफ रहेगी, तो इस टाइप से आएगी। तो आप देख रहे हैं ये हमारी छोटी सुई है, और ये 8 से ऊपर थी, 9 के नीचे थी, तो यदि 9 पे होती तो 3 पे जाती, 8 पे होती तो 4 पे जाती, 8 और 9 के बीच में है, 8 और 9 के बीच में है, तो 3 और 4 के बीच में गई है। जो सुई 3 पे थी वो रिवर्स होकर कहाँ आ गई, 9 पे आ गई। तो ये पूरी तरह से इस टाइप से ऐसे मूव कर गई है, ये वाली ऐसे मूव कर गई है, और ये वाली जो है वो इस टाइप से मूव कर गई है। तो यहाँ समय हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ हम समय बोल सकते हैं। अब यहाँ छोटी सुई कहाँ पर है, यहाँ पे, तो हम बोल सकते हैं 3:45 हो रहे हैं। कितने हो रहे हैं, 3:45। तो ये हमारा दर्पण प्रतिबिंब का आंसर होगा। 8:15 को अगर हम दर्पण में देखेंगे तो 3:45 बज रहे होंगे। एक क्वेश्चन और ले लेते हैं यहाँ पे। यदि कोई घड़ी है जिसमें 4:30 का समय हो रहा है, तो दर्पण में देखने पर इसमें समय क्या होगा, दर्पण में देखने पर इसमें समय क्या होगा। तो मैं घड़ी बना लेता हूँ सबसे पहले 12, 6, 3, 9। वैसे हम इसका ट्रिक भी सीखेंगे डायरेक्ट, जरूरी नहीं है कि हर बार हमें घड़ी बनानी पड़े। 4:30 बजाने हैं तो छोटी सुई 4 और 5 के बीच में, और बड़ी सुई यहाँ पे। अब इसका हम दर्पण प्रतिबिंब अगर देखना चाहते हैं तो एक घड़ी और बनाई हमने 12, 6, 3, 9।
और अब हम देखेंगे कि जो सुई 6 पे है वो सुई 6 पे ही आएगी। जो सुई यहाँ 4 और 5 के बीच में है, तो यदि 4 पे सुई होती तो इधर जाके मूव करके यहाँ 8 पे पहुँच जाती, और 5 पे होती तो 7 पे पहुँचती, तो 7 और 8 के बीच में रहेगी सुई। कहाँ रहेगी? 7 और 8 के बीच में रहेगी। तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर ये टाइम कितना हो जाएगा? 7:30 हो जाएगा। एक काम और कर सकते हैं हम, यदि हम डायरेक्ट निकालना चाहें कि हम दर्पण प्रतिबिंब का समय कैसे निकालते हैं, तो हम दिए हुए समय को 12 बजे में से घटा लेते हैं। 12 बजे में से या 11:60 में से। आप देख रहे हैं कि 12 बजे का मतलब भी यही है और 11:60 का मतलब भी 12 ही बजे हैं। 11:60 कितना होता है? 12 ही होते हैं। लेकिन हम जब समय 1 बजे, 2 बजे, 3 बजे, 4 बजे इस टाइप का दिया होगा, मतलब समय पूरा घंटों में दिया होगा, तो हम उसे 12 बजे में से माइनस कर लेंगे। और जब समय घंटे और मिनट दोनों में दिया होगा तो हम उसे 11:60 में से माइनस कर लेंगे। जैसे मान लो मुझे 8:15 का समय निकालना होता, तो मैं 11:60 में से 8:15 माइनस कर लूँगा, तो 60 में से 15 गए तो 45 बचे, और 11 में से 8 गए तो 3 बचे। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से इस क्वेश्चन में 11:60 में से अगर मैं 4:30 घटा दूंगा तो 60 में से 30 गए 30 बचे, 11 में से 4 गए तो 7 बचे। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। मैं दर्पण प्रतिबिंब में एक चीज और बताना चाहता हूं, अगर मान लीजिए कोई समय पूरे 24 घंटे में आ जाए, 24 घंटे में मतलब जैसे 16:45 दिए हों या 17:18 दिए हों, जो भी दिए हों, तो उस टाइप के क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, 12 की जगह 24 बजे में से घटा लेते हैं। 12 की जगह में से 24 में से घटाने लगते हैं। जैसे मान लीजिए उन्होंने कहा कि एक घड़ी में 16:45 हो रहे हैं, तो इसका दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा? तो दर्पण प्रतिबिंब निकालने के लिए हम कैसे निकालेंगे इसका? तो हम क्या करेंगे, हम इसे 23:60 में से घटा देंगे। 24 बजे तो मतलब पूरा घंटे हो जाएगा, या 24 बजे में से, जैसे मान लीजिए हमने 24 बजे में घटाया, तो यहाँ से हम 1 घंटा कम करके इधर जोड़ लेंगे, तो यहाँ 60 मिनट हो जाएंगे और यहाँ रह जाएंगे 23 घंटे। यहाँ कितने रह जाएंगे? यहाँ रह जाएंगे हमारे 23 घंटे। तो 23:60 में घटा लेंगे इसको हम, तो हो जाएगा 16:45। तो घटाएंगे, यहाँ पे बच गया 15, और यहाँ 23 में से 16 जाएंगे तो यहाँ बच जाएगा 7। तो हम कह सकते हैं कि 7:15 बजे का समय होगा। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं इसके जल प्रतिबिंब की। अब हम बात करेंगे जल प्रतिबिंब की। तो जल प्रतिबिंब में हम देखते हैं, जैसे मान लीजिए कोई घड़ी में, किसी घड़ी में 2:30 हो रहे हैं या 2:20 हो रहे हैं। मान लीजिए किसी घड़ी में 2:20 हो रहे हैं और हम इसका दर्पण प्रतिबिंब का समय निकालना चाहते हैं। जल प्रतिबिंब का समय निकालना चाहते हैं, जल प्रतिबिंब। तो मैं घड़ी बनाऊंगा 12, 6, 3, 9। पहले मैं इसका कंसेप्ट समझा देता हूँ, उसके बाद फिर हम देखते हैं। 4, 5, 7, 8, 10, 11। 2:20 का मतलब होता है ऐसे, ये छोटी सुई 2 और 3 के बीच में थोड़ा सा होगा। अगर मैं इसका जल प्रतिबिंब निकालना चाहूँगा तो यहाँ पे एक घड़ी बनाएंगे हम, और वो घड़ी बनेगी 12। एक बात और समझा दूँ मैं, जब भी हम जल प्रतिबिंब या दर्पण प्रतिबिंब निकालते हैं तो ये जो नंबर लिखे होते हैं ना, 1, 2, 3, 4, 5, 6, आप इसको ऐसे मानिए कि ये नंबर नहीं है, ये हमारे लिए सिर्फ पॉइंट हैं। ये हमारे लिए सिर्फ पॉइंट हैं, क्योंकि नंबरों का कुछ नहीं होता, नंबरों को रिवर्स नहीं लिखते हम। ये आप मान लीजिए, चाहे दर्पण प्रतिबिंब हो चाहे जल प्रतिबिंब हो, एक घड़ी होती है जिसमें नंबरों का कोई काम नहीं होता। इस टाइप की घड़ी होती है जिसमें ये इस टाइप की घड़ी होती है। जब भी आपसे दर्पण प्रतिबिंब के लिए पूछा जाता है तो इस टाइप की घड़ी होती है, जहाँ पे हमें कोई भी टाइम दर्शाना है तो हम ऐसे दर्शाते हैं, लेकिन हम समझने के लिए इसमें नंबर लिख लेते हैं। तो आप ये मत समझना कि नंबर रिवर्स क्यों नहीं हो रहे हैं, वो एक्चुअल में नंबर नहीं है, वो छोटे छोटे पॉइंट हैं, डायल हैं। ठीक है,
तो अब हम देखते हैं इसका नंबर बनाते हैं। तो 6 यहाँ हो जाएगा 3, यहाँ 9, यहाँ 4, 5, 7, 8, 10, 11, 1, 2। अब इसको हम जब दर्पण प्रतिबिंब में अगर हम चेंज करेंगे, जब हम इसको चेंज करेंगे तो आप देखिए जो बड़ी सुई 4 पे है वो बड़ी सुई कहाँ पहुँच जाएगी, 2 पे पहुँच जाएगी, क्योंकि ये ऐसे है। और जब हम इसको रिवर्स करेंगे, ऐसे इसको पलटेंगे, इसको ऐसे पलटेंगे, तो आप देख रहे हैं कि जो सुई दर्पण के पास में होगी, जो सुई दर्पण के पास में होगी वही सुई, बड़ी सुई दर्पण के पास में है तो बड़ी सुई ही दर्पण के पास रहेगी। और छोटी सुई अगर ये 2 पे होती तो यहाँ पे 4 पे जाएगी, 2 और 3 के बीच में है तो 3 और 4 के बीच में जाएगी, ये इस टाइप से जाएगी छोटी सुई। तो ये टाइम होगा। अब हम इसको क्या कह सकते हैं, अभी आप देख रहे हैं कि ये 2 से हल्का सा नीचे है तो ये 4 से हल्का सा ही ऊपर होगी, ये 4 से हल्का सा ही ऊपर होगी। तो हम इसको क्या कह सकते हैं, इसको हम कह सकते हैं कि अभी देखने पे 3 और 4 के बीच में है तो 3:10 बोल सकते हैं। इसको हम क्या बोल सकते हैं कि ये 3:10 होगा, या हम इसको 4:10 भी समझ सकते हैं, क्योंकि लगभग सुई तो यदि 3:10 होता तो ये सुई कहाँ पे होती, ठीक 3 के आसपास होती, 3 से हल्का सा नीचे होती, लेकिन ये तो 4 से ऊपर है, मतलब 4 के पास में है, तो ये 4:10 भी तो हो सकते हैं। तो इसमें से 3:10 होंगे या 4:10 होंगे, 3:10 होंगे या 4:10 होंगे, तो ये 4:10 होंगे। एक्चुअल में होता ये है कि जल प्रतिबिंब कभी भी बिल्कुल सही नहीं बनता है, जल प्रतिबिंब जो होता है वो बिल्कुल सही नहीं बनता है, उसमें त्रुटि रहती है, इसलिए आप उसको 3:10 और 4:10 दोनों कह सकते हैं। अब यदि एग्जाम में दोनों आंसर आते हैं तो हम क्या करेंगे, तो हमारा इसमें से अगर एग्जाम में दोनों ही प्रश्न पूछ लिए जाते हैं तो हम सबसे अच्छा तरीका ये होता है जल प्रतिबिंब निकालने के लिए कि दिए हुए समय को 18:30 में से घटा देते हैं, दिए हुए समय को 18:30 में से घटा देते हैं। तो 18:30 में से यदि हम 2:20 घटा देंगे तो 18 में से 2 गए, कितने बचे 16 और यहाँ पे 10, और 16:10 का मतलब कितना होता है 4:10। 16:10 का मतलब कितना होता है, 12 से कितना ज़्यादा है, ये 12 से 4 ज़्यादा है, तो इसका मतलब होता है 4:10। तो हमारा जो राइट आंसर है वो यही होगा। यदि किसी कारणवश ऑप्शन में अगर 4:10 नहीं दिया हुआ है तो आप इस समय से, जो समय हमने 18:30 में घटा के निकाला है, उस समय से ठीक 1 घंटा कम करके दूसरा आंसर भी ले सकते हैं, तब जब ये ऑप्शन में नहीं दिया होगा। जैसे मैं एक और समझाता हूँ, यदि मान लीजिए कोई घड़ी है जिसमें 7:45 बजे का समय दिया हुआ है, 7:45 का समय दिया हुआ है, और इसका हमको जल प्रतिबिंब ज्ञात करना है कि जल प्रतिबिंब क्या होगा। तो हम कैसे जल प्रतिबिंब ज्ञात करते हैं, तो हम क्या करते हैं 18:30 में से इसको घटा लेते हैं 7:45 को, तो आप देखेंगे कि यहाँ 30 में से 45 नहीं घट रहा है। जब भी ऐसी कंडीशन आती है कि 30 में से 45 नहीं घट रहा है तो यहाँ से 1 घंटा इसको दे देते हैं, तो यहाँ क्या हो जाएगा 18 में से 1 घंटा चला गया तो जाएगा 17, और 60 मिनट यहाँ जुड़ जाएंगे तो जाएगा 17:90, और फिर हम घटा लेंगे इसमें से 7:45 को। बात समझ में आ गई आपके? जब भी यहाँ मिनट कम पड़ रहे हो घटाने के लिए तो यहाँ से 1 घंटा इधर ले लेते हैं और 1 घंटा इधर लेंगे तो यहाँ 17 घंटे बच गए, और 1 घंटा मतलब 60 मिनट होते हैं, तो मिनट जब इधर जाएंगे तो मिनट कितने जाएंगे 90 हो जाएंगे, तो 17-90 में 7 घटाएंगे तो यहाँ बच जाएगा 45 मिनट और यहाँ बच जाएगा कितना 10। तो ये समय जो होगा वो 10:45 होगा, समय क्या होगा 10:45 होगा। अब मान लीजिए ऐसे ऑप्शन अगर 4 दिए हुए हैं ABCD ऑप्शन, इसमें अगर ऑप्शन दिया हुआ है 10:45, 7:45, 9:15 और कैन नॉट डिफाइन, तो हम इसको ही टिक करेंगे। मान लीजिए अगर दोनों ऑप्शन दिए हुए हैं, दोनों ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे हमें 10:45 भी दिया हुआ है, 7:45 दिया हुआ है, इसके अलावा यहाँ पे 9:45 दिया हुआ है और कैन नॉट डिफाइन भी दिया हुआ है, तो तब भी आप 10:45 को ही प्रेफर करेंगे, तब भी आप 10:45 को ही प्रेफर करेंगे। लेकिन मान लीजिए किसी कारणवश अगर ये टाइम नहीं दिया हुआ है, आपको पहला ही टाइम 9:45, 4:30, 7:30 और
10:30 इस टाइप का समय दिया हुआ है। तो यदि आपको 10:45 नहीं मिलता है, जो हमने 18 में हटा के निकाला है, अगर 10:45 नहीं मिलता है तो आप इससे 1 घंटा, ठीक 1 घंटा कम करके हम जो समय आता है उसको आप सही मान सकते हैं। मैंने बताया थोड़ी देर पहले कि घड़ी जो होता है जल प्रतिबिंब जब भी निकालते हैं तो जल प्रतिबिंब जो होता है पूर्णतः सही नहीं होता है, उसमें त्रुटि होती है, इसलिए 1 घंटे का समय का अंतर होता है। तो आप हमेशा 18:30 में से घटाएं। 18:30 में से घटाने के बाद जो आंसर आ जाए, अगर ऑप्शन में मिल जाता है तो 100% हमारा वही आंसर होगा। लेकिन कभी ऐसा हो कि अगर ऑप्शन में वह आंसर नहीं मिलता है तो जो आंसर हमारा आया है उससे ठीक 1 घंटे कम जो आंसर होता है वो उस पर हम टिक कर देंगे। ठीक है, उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा जल प्रतिबिंब और दर्पण प्रतिबिंब। तो अब हम देखते हैं एंगल। एंगल से क्वेश्चन कैसे आते हैं, लेकिन एंगल समझने से पहले हम कुछ समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए घड़ी है, घड़ी में 3 प्रकार की सुइयां होती हैं, 12, 6, 3 प्रकार की सुइयां होती हैं। एक छोटी सुई, एक बड़ी सुई और एक सेकंड की सुई, जिसमें से हमें सिर्फ छोटी सुई और बड़ी सुई, घंटे वाली सुई और मिनट वाली सुई से क्वेश्चन आते हैं। सेकंड वाली सुई का कोई काम नहीं होता हमारे घड़ी वाले चैप्टर में, तो सेकंड वाली सुई से कोई क्वेश्चन नहीं बनता है, सिर्फ घंटे और मिनट की सुइयों से क्वेश्चन बनते हैं। तो हम घंटे और मिनट की सुइयों के बारे में समझ लेते हैं। अब इनकी हमें स्पीड पता होनी चाहिए, घंटे और मिनट की सुइयों की स्पीड तय होनी चाहिए, या फिर रोटेशन पता होना चाहिए कि रोटेशन कितना घूम जाते हैं ये। तो हम सबसे पहले बात करते हैं मिनट की सुई की। हम मिनट की सुई की, या अंग्रेजी में इसको बोलते हैं मिनट हैंड। ठीक है, तो हम मिनट की सुई की बात करते हैं। आप जानते हैं कि मिनट की सुई जो है अपना एक पूरा चक्कर कितने समय में लगा लेती है। तो आप कहेंगे कि मिनट की सुई, अगर मान लो किसी घड़ी में 12 बज रहे हैं तो घंटे और मिनट की सुई दोनों ही कहाँ होंगी, 12 बजे पे होंगी। और 12 बजे से जब ये 1 बजेगा तो उसमें मिनट की सुई पूरा एक चक्कर घूमकर वापस से 12 पे आ जाएगी। तो हम कह सकते हैं कि मिनट की सुई जो है वो 1 घंटे में 360 डिग्री घूमती है। मिनट की सुई 1 घंटे में पूरा 360 डिग्री घूम जाती है, एक चक्कर पूरा यहाँ से यहाँ तक वो कंप्लीट कर लेती है मिनट की सुई। तो 1 घंटे को हम लिख सकते हैं कि 60 मिनट में कितना घूमती है, 360 डिग्री। और यहाँ से अगर हम 1 मिनट का टाइम निकालना चाहें, 1 मिनट की स्पीड निकालना चाहें, तो 360 में यदि हम 60 का भाग लगा दें तो हमें समझ में आएगा कि 1 मिनट में 6 डिग्री घूमती है। 1 मिनट में 6 डिग्री घूमती है। या आप ऐसे भी हिसाब लगा सकते हो कि जैसे मान लीजिए अगर मैं इसको 4 भागों में बांट दूं तो ये 90-90 के 4 कॉलम बन जाएंगे, 9 चौक 36 बन जाएंगे, 90-90 के 4। तो हम जानते हैं कि ये कितना होगा, 90। और यहाँ पे ये कितने भाग में डिवाइड है, 1, 2 और 3। तो ये कितने भाग में डिवाइड है, 3 भागों में। तो हम कह सकते हैं कि किसी भी एक अंक को पार करने के लिए उसमें 30-30 डिग्री का कोण होता है। कितने डिग्री का कोण होता है, 30 डिग्री। मतलब हम कह सकते हैं कि 5 मिनट जो है वो 30 डिग्री के बराबर होता है। आप समझ सकते हैं, ऐसे भी समझ सकते हैं कि 1 मिनट में होता है 6 डिग्री। तो आप डायरेक्ट भी समझ सकते हैं कि 5 मिनट में कितने होंगे, तो 5 मिनट में होंगे कितने, 5 का 30 डिग्री, 5 का 30 डिग्री, 6 पंजे 30 डिग्री का होगा। और यहीं से अगर निकालोगे तो 15 मिनट में कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। 15 मिनट में कितना हो जाएगा, तो 90 डिग्री हो जाएगा। या आप डायरेक्ट समझ सकते हो कि कुल मिला के 12 नंबर होते हैं, कुल मिलाकर 12 नंबर होते हैं और 12 नंबर के बीच में 360 डिग्री बन जाता है पूरा। 12 नंबर के बीच में 360 बन जाता है। तो हम कह सकते हैं 12×3 = 36। एक नंबर के बीच में कितने गैप होगा, 30 डिग्री का गैप होगा। एक नंबर के बीच में कितने का गैप होगा, 30 डिग्री गैप होगा। और जब मिनट की सुई किसी एक नंबर को पार करती है तो वो कितने के बराबर होता है, 5 मिनट के बराबर होता है। तो हम कह सकते हैं कि 5 मिनट बराबर होगा 30 डिग्री के। आपको बस यही याद रखना है, एक तो रखना है कि 5 मिनट 30 डिग्री के बराबर होता है, और दूसरा ये याद रखना है कि 1 मिनट जो है वो कितना होता है, 6 डिग्री के बराबर होता है।
तो ये बात तो हो गई मिनट की सुई की, ये बात तो हो गई मिनट की सुई की। अब हम बात कर लेते हैं जरा घंटे की सुई की। तो मैं यहीं पर घंटे की सुई और देख लेता हूं। घंटे की सुई, या हम इसको कहते हैं हावर हैंड, घंटे की सुई या इसको बोलते हैं हम हावर हैंड। अब आप घंटे की सुई में आप देखेंगे कि घंटे की सुई जो है वो पूरा चक्कर कितने घंटे में लगाती है, तो 12 घंटे में पूरा चक्कर लगाती है। तो हम कह सकते हैं घंटे की सुई में कि 12 घंटे बराबर कितना होता है, 360 डिग्री होता है। इस हिसाब से अगर मैं देखूं तो 1 घंटा कितने के बराबर होता है, तो 1 घंटा जो होता है 360 में भाग लगाएंगे हम 12 का, तो 12 × 36 कितना हो जाएगा, 30 डिग्री के बराबर। 1 घंटा 30 डिग्री के बराबर। और 1 घंटे को अगर हम फिर से मिनट बनाकर लिखना चाहें तो 60 मिनट होता है। 60 मिनट में कितना होता है, 30 डिग्री। 60 मिनट में कितना होता है, 30 डिग्री। तो 1 मिनट में कितना होगा, तो 1 मिनट में हो जाएगा आधा डिग्री, 1/2 डिग्री। क्योंकि 60 मिनट में 30 मतलब जितने मिनट है उसका आधा डिग्री कोण है, जितने मिनट हैं उसका आधा डिग्री कोण है। तो आपको यही समझना है कि घंटे की सुई कितना चलती है, घंटे की सुई चलती है जितने मिनट चलेगी घंटे की सुई उसके आधा डिग्री कोण होता है। 60 मिनट चलेगी तो 30 डिग्री कोण हुआ। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे 30 मिनट कर दूं तो 15 डिग्री हो जाएगा, 30 मिनट कर दूंगा तो 15 डिग्री हो जाएगा, 15 मिनट कर दूंगा तो 8.5 डिग्री जाएगा। तो ऐसे ही 1 मिनट में आधा डिग्री चलेगी। या आप भाग भी लगा सकते हो, 60 का भाग लगा दोगे 30 में तो 30 से कम 30, 30 दूनी 60, तो 1/2 डिग्री। बस आपको यही 2 बातें याद रखनी है कि मिनट की सुई जो है वो 1 मिनट में 6 डिग्री चलती है और घंटे की सुई जो है वो 1 मिनट में कितना चलती है, 1 मिनट में चलती है आधा डिग्री। या हम कह सकते हैं कि 1 घंटा जो है 30 डिग्री के बराबर होता है। अब इसको हम थोड़ा प्रैक्टिकली अगर समझें घड़ी के ऊपर, तो मैं इसको दोबारा से बना लेता हूं। प्रैक्टिकली अगर इसको घड़ी के ऊपर समझना चाहें, 12, 6, 3, 9, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 10, 11। तो हम समझना चाहें तो ये जो होता है वो 30 डिग्री का होता है। कितने डिग्री का होता है, 30 डिग्री का। ये भी 30 डिग्री का। 2 नंबर के बीच में कितना, 30 डिग्री होता है। तो अगर हम मिनट की बात करेंगे तो मिनट की सुई 5 मिनट में 30 डिग्री चलेगी, और घंटे की बात करेंगे तो घंटे की सुई 1 घंटे में 30 डिग्री चलेगी। मिनट की सुई 5 मिनट में 30 डिग्री चलेगी और घंटे की सुई 1 घंटे में 30 डिग्री चलेगी। 1 घंटे मतलब 60 मिनट में, 60 मिनट में 30 डिग्री चलेगी। तो अब हम इससे कुछ क्वेश्चन करते हैं। जैसे मान लीजिए एक क्वेश्चन आ गया कि 4:30 बजे घंटे और मिनट की सुई के बीच का कोण क्या होगा। तो क्वेश्चन बनता है 4:30 बजे घंटे और मिनट की सुई के बीच कोण कितना होगा। जैसे ये क्वेश्चन है तो मैं इसको डायरेक्ट भी बताऊंगा, ठीक है, ट्रिक से, लेकिन यहाँ समझ लेते हैं। 4:30 बजे हैं तो एक घड़ी बना ली हमने, यहाँ पे हो गया 12, 6, 3, 9, 1, 2, 4। 4:30 का मतलब होता है 4 और 5 के बीच में, और 30 का मतलब होता है 6 पे। ये हो गए 4:30। अब आप समझेंगे कि हमें घंटे और मिनट की सुई के बीच का कोण देखना है, तो हम जानते हैं कि ये यहाँ से और कहाँ तक जाएगी, 4 और 5 के जस्ट बीच में, तो इतना जाना है। तो 6 और 5 की यहाँ तो हो गया 30 डिग्री, और हम जानते हैं कि ये कितना है, आधा घंटा है, 4.5 है, ये है घंटे की सुई। तो घंटे की सुई कितनी चली है, 4 से आधा घंटे आगे है। कितनी घंटे आगे है, आधा घंटे आगे है। आधा घंटा मतलब 30 मिनट आगे है, तो 30 मिनट का आधा कितना होगा, 15 डिग्री। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 15 डिग्री। तो हम कुल मिला कह सकते हैं कि 45 डिग्री का कोण होगा। कितने डिग्री का कोण होगा, 45 डिग्री का कोण होगा। ऐसे ही मैं एक क्वेश्चन और लेता हूं। जैसे मान लीजिए एक समय लिखा हुआ है, सेम क्वेश्चन यही है, सेम क्वेश्चन यही है। एक क्वेश्चन लिखा हुआ है कि 2:30 बजे 2:30 बजे घंटे और मिनट की सुई के बीच का कोण क्या होगा। तो 2:30 के लिए हम एक घड़ी बना लेते हैं। ये है 2:30 का समय होगा, तो घंटे और मिनट की सुई कहाँ होगी, 2 और 3 के बीच में।
घंटे की सुई और मिनट की सुई कहाँ होगी, मिनट की सुई होगी 6 पे। अब हमें इसे कोण निकालना है तो हमने देखा 30, 30 60, 30 90 और ये यहाँ पे आधा है, ये पूरा नहीं है। कितना है ये पूरा, कितना है पूरा तो होगा 30 लेकिन ये आधा है, इसका आधा है क्योंकि आधा घंटा चलिए है ना, तो आधे घंटे में कितना होता है इसके आधा डिग्री कोण मतलब 15 डिग्री कोण। तो ये हो जाएगा 30, 30, 30 और 15, तो ये 90 और 15 कितना हो जाएगा 105 डिग्री का कोण बनेगा। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी को यदि हम डायरेक्ट समझना चाहें, तो एक फॉर्मूला होता है हमारे पास, कोण निकालने का फॉर्मूला होता है, कोण बराबर होता है 30 इंटू एच हावर माइनस 11/2 इंटू मिनट। 30 इंटू हावर माइनस 11/2 इंटू मिनट मतलब 30 इंटू घंटे 11/2 इंटू मिनट। बस इसमें हम अपना मान रख देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। जैसे हम 30, टाइम कितना है हमारा, टाइम है हमारा 4:30, टाइम कितना है 4:30, तो ये हमारा एच है और ये हमारा एम है, ये हमारे घंटे हैं और ये हमारे मिनट है। 4 घंटे 30 मिनट, 4:30 मिनट, तो 30 इंटू घंटे कितने हैं 4 माइनस 11/2 इंटू मिनट कितने हैं हमारे पास 30। हम तो सॉल्व कर देंगे तो जाएगा 3 चौक 12, 120 माइनस इससे काट देंगे कितने बार 15 बार काट दिया हमने 2 से, तो 15 का इंटू करेंगे हम 11 में तो कितना हो जाएगा, 15 का इंटू हो जाएगा 11 में 175, कितना हो जाएगा सॉरी 165, कितना हो जाएगा 165, 15 एकम 15 की 5 हासिल 1, 15 एकम 15 16, 165। इसे हम घटा देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा माइनस के 45। इस माइनस प्लस से हमें कोई मतलब नहीं है, इस माइनस के मतलब कोई नहीं है हमें, इस माइनस का मतलब इतना सा होता है, मैं आपको समझा दूं। अगर माइनस आता है तो ये सवाल गलत नहीं है, हमारा सवाल बिल्कुल सही है। माइनस का मतलब इतना होता है सिर्फ कि मिनट की सुई इसमें आगे थी, क्या थी मिनट की सुई इसमें आगे थी। जैसे हम समय अगर बनाएंगे तो 12, 3, 6, 9, 1, 2, 4, 5, 7, 8, 11 4:30 का मतलब होता है कि छोटी सुई 4 पे और मिनट की सुई कहाँ पे है, मिनट की सुई है 6 पे। अब आप समझेंगे एक्चुअल में हुआ ये है कि यहाँ पे इन दोनों में से मिनट की सुई जो है वो मिनट की सुई 6 पे है और घंटे की सुई हावर की सुई कहाँ है, पीछे है। मतलब अगर मैं देखूं क्लॉकवाइज दिशा में अगर हम देखेंगे, घड़ी की सुई किस नाम से चलती है, क्लॉकवाइज साइड में ऐसे चलती है, तो यहाँ से अगर हम देखेंगे तो घंटे की सुई पीछे है और मिनट की सुई आगे है, मिनट की सुई आगे है ना। जबकि हमने फॉर्मूले में क्या किया है, हमने फॉर्मूले में घंटे की सुई पहले रखी है और मिनट की सुई बाद में रखी है। घंटे की सुई हमने पहले रखी है, मिनट की सुई हमने बाद में रखी है। तो बस इतना सा ही अंतर है कि यहाँ पे क्या है, हमने उल्टा ले लिया है। ये फॉर्मूला हम दोनों साइड से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ बेसिकली होता है इसका डिफरेंस निकालना होता है। यहाँ क्या निकालना होता है, इन दोनों का डिफरेंस निकालना होता है। हम इसको भी आगे रख सकते हैं और इसको भी आगे रख सकते हैं। हम एक्चुअल में टाइम देख लेते हैं और टाइम में हम देख लेते हैं कि टाइम में जो सुई आगे होगी, जो सुई बड़े नंबर पे होगी, उस सुई को हम पहले रखते हैं। तो यहाँ पे यही हुआ है कि मिनट की सुई आगे थी जबकि यहाँ हमने मिनट की सुई पीछे रख ली है, इसलिए ये आंसर माइनस में आ रहा है। तो अभी माइनस प्लस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जब हमें कोण दिया होगा और समय निकालना होगा तब हमको इस बात का ध्यान रखना होगा। मैं एक क्वेश्चन और ले रहा हूँ इसी टाइप के, मैं 2-3 क्वेश्चन ले लेता हूँ। जैसे मान लीजिए 2:30 का किया था हमने अभी एक 2:30, अगर हमें समय निकालना है तो ये हमारे लिए एच है, ये एम है। हम कोण निकालना चाहते हैं तो कोण का फॉर्मूला होता है 30 इंटू एच माइनस 11/2 इंटू एम। तो यहाँ हो जाएगा 30 इंटू एच का मान कितना होगा 2 माइनस 11/2 इंटू एम का मान कितना होगा 30, 2 से काट देंगे 15 बार, तो ये जगह 30 दूनी 60 माइनस 15 11 में करेंगे तो 165, घटा देंगे तो कितना आ गया 105 डिग्री। यहाँ भी माइनस आ रहा है, इस माइनस का मतलब सिर्फ इतना सा है कि मिनट की सुई आगे है। 2:30 बजे पे आप देखते हैं कि घंटे की सुई यहाँ होती है और मिनट की सुई कहाँ पे होती है, 6 पे होगी और ये 2 और 3 के बीच में होगी। तो मिनट की सुई आगे है इसलिए हमने मिनट की सुई पीछे रख ली है, इसलिए माइनस आ रहा है। तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, 105 डिग्री आंसर आ गया। ऐसा ही एक क्वेश्चन और लेते हैं। जैसे मान लीजिए 7:45 बजे पूछा जाए कि 7:45 बजे घंटे और मिनट की सुई के बीच कोण कितना होगा। तो ये एच का मान है, ये एम का मान है।
हम कोण निकालते हैं। कोण बराबर हो जाएगा 30 इंटू एच माइनस 11/2 इंटू एम। तो 30 इंटू एच का मान कितना है 7 माइनस 11/2 इंटू एम का मान कितना है 45। तो 3 7 कितना हो गया 21, 210 माइनस, यहाँ पे हम पहले इनका गुणा कर लेते हैं फिर 2 से डिवाइड कर लेते हैं। तो 11 पंजे 55 की 5, 11 दिख रहा होगा आपको यहाँ पे, 11 पंजे 55 की 5 हासिल 5, 11 चौक 44 और 5 49। तो 449/2 हो गया ये पूरा। अब इसे भाग लगा लेंगे हम। तो 2 दूनी 4, 2 चौक 8, 1 बचा 15 हो गया, 2 सत्ते 14, 2 पंजे 10। तो ये हमारा आ गया 247.5। और अब हम इसमें से घटा देंगे तो 247 में से 2 10 जाएंगे तो 37.5 डिग्री आंसर आ जाएगा। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम इसमें सवालों को लेते हैं। यदि हमें एंगल, तीसरा टॉपिक लेते हैं हम इसका, यदि हमें एंगल, अभी क्या था हमें टाइम दिया हुआ था और हमसे एंगल पूछा जा रहा था, टाइम दिया हुआ था और हमसे एंगल पूछा जा रहा था कि कितने डिग्री का एंगल होगा। अब हम इसके बाद लेते हैं टाइम वाले क्वेश्चन जिसमें हमको एंगल दिया होगा पहले से और हमसे टाइम पूछा जाएगा कि कितने टाइम पे होगा। तो अगला देखते हैं इसका टॉपिक। मैं इस वीडियो में और इसके पार्ट 2 में बहुत सारी चीज़ें नई बताने वाला हूँ जो मैंने आज तक कभी नहीं पढ़ाई हैं अभी तक। टाइम वाले क्वेश्चन देखते हैं। तो इसे क्वेश्चन आता है कि 3 और 4 बजे के बीच कब घड़ी की सुई के बीच कोण 75 डिग्री होगा। तो ये क्वेश्चन है 3 और 4 बजे के बीच कब घड़ी की सुई के बीच। अब घड़ी की सुई का मतलब है घंटे और मिनट। यहाँ पे लिख के आ सकता है कि घंटे और मिनट की सुई के बीच का कोण कितना होगा। 3 और 4 बजे के बीच घंटे और मिनट की सुई के बीच का कोण क्या होगा। तो आप समझ सकते हैं कि 3 और 4 बजे के बीच पूछा है तो 3 बज के कुछ मिनट होंगे, 3 बज के 1 मिनट से लेकर 3 बज के 60 मिनट मतलब 4 बजे तक, उसी के बीच में कुछ मिनट दिए होंगे। तो हम कैसे निकालेंगे। एक बात और समझाना चाहता हूं मैं यहाँ पे कि कोई भी जो कोण होता है वो 2 बार बनता है, किसी भी सुई के साथ में 2 बार बनता है। जैसे आप समझेंगे कि ये एक घड़ी है मान लीजिए और इसमें हम कोई कोण बनाना चाहते हैं तो वो कोण क्या होगा, हमेशा 2 बार बनेगा। तो इसमें घड़ी बना ली मैंने, तो 3 और 4 के बीच में, तो घंटे की सुई होगी 3 और 4 के बीच में, और मिनट की सुई कहाँ होगी, तो मिनट की सुई अगर हमें 75 डिग्री कोण चाहिए, कितना चाहिए 75 डिग्री कोण चाहिए, तो 2 तरीके से बन सकता है। या तो वो सुई पीछे ही हो तो यहाँ पे 75 डिग्री कोण बन जाएगा, या वो सुई आगे निकल आई हो तो भी 75 डिग्री का कोण बन जाएगा। तो इसमें 2 कोण बन सकते हैं जो 75 डिग्री के कोण होंगे। इसमें 2 कोण बन सकते हैं जो 75 डिग्री के कोण होंगे। अब मैं मान लेता हूं कि इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं 4। एक ऑप्शन दिया हुआ है 3:15, 3:30, 3:25 और 3:12। ये ऐसे कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से हमें देखना है कि 75 डिग्री का कोण कब होगा। तो अब हमारे साथ समस्या ये है कि 2 कोणों में से हम कौन सा निकालेंगे, कौन सा होना चाहिए। तो हम यहाँ पे ये देख लेते हैं। पहली बात तो आप ये समझ गए कि
कभी भी जो कोण बनेगा वो एक बार मिनट की सुई जब घंटे की सुई से पहले होगी तब बन जाएगा, और एक बार जब मिनट की सुई घंटे की सुई को पार करके आगे निकल जाएगी तब कोण बनेगा। 2 बार कोण बनेगा, कोई भी कोण 2 बार बनता है। जैसे मान लो घंटे की सुई ये है और 90 डिग्री कोण बनाना हो तो एक बार तो यहां बन गया 90 डिग्री, और एक बार ये सुई जब पार करके इसको पार करके इधर आ जाएगी तो एक बार यहां भी बन जाएगा 90 डिग्री। तो आप देख रहे हैं ना कि 2 बार बन जाता है 90 डिग्री का। तो इसी प्रकार से कोई भी कोण जो है वो 2 बार बनेगा। कुछ कोण ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ एक ही बार बनते हैं, लेकिन फिलहाल यहाँ पे 75 डिग्री का कोण जो है वो 2 बार बनेगा। तो हम कैसे निकालेंगे? तो हम निकालेंगे, हम क्या करते हैं, हम वही फॉर्मूला जो हमारे पास दिया हुआ है हम उसी फॉर्मूले का प्रयोग करते हैं। हमारे पास फॉर्मूला था कोण बराबर थीटा बराबर था 30 इंटू एच माइनस 11/2 इंटू एम, एक फॉर्मूला था ये वाला। अब लेकिन हमको यहाँ पर ये पता नहीं है कि हम यहाँ पे घंटे की सुई आगे है या मिनट की सुई आगे है। यहाँ इस बात का बहुत ख्याल रखना पड़ता है। यहाँ ऐसा नहीं होगा कि माइनस में आंसर आ गया तो चल जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। यहाँ पे हमें इस बात का ध्यान रखना होता है कि घंटे की सुई आगे है या मिनट की सुई आगे है। तो आप ऑप्शन की मदद ले सकते हो, इसमें आप ऑप्शन की मदद ले सकते हो कि घंटे की सुई कहाँ पे होगी, सॉरी मिनट की सुई कहाँ पे होगी, आगे होगी या पीछे होगी। तो मिनट की सुई अगर हम देखना चाहें तो देखो 3 और 4 के बीच में, इसका मतलब होगा 3 से 15 और 16, मतलब 3 और 4 के बीच में होगा। अब ये वाला जो समय है वो 6 पे है, ये 5 पे है, और ये अभी कहाँ पर है, ये 2 के आसपास है। तो ये वाली सुई पीछे है और ये सारी सुई आगे है, और ये फिक्स 3 पे ही है। 3-15 का मतलब क्या होता है, दोनों सुइयां 3 पे होंगी। तो हम क्या करते हैं, एक बार प्लस, एक बार इसको आगे कर लेते हैं, एक बार इसको आगे कर लेते हैं। हमको दोनों बार निकाल के देखना पड़ता है, और दोनों में से जो आंसर आ जाता है वो हमें मिल जाता है। तो जैसे मैं 75 डिग्री रखता हूँ यहाँ पे बराबर 30 इंटू, अब यहाँ पे हमको 3 बज के, ये तो पता है कि 3 और 4 बज के बीच पूछा है, तो 3 बज के कुछ मिनट होंगे, 3 बज के कुछ मिनट होंगे। टाइम क्या होगा, 3 बज के कुछ मिनट होंगे। मैंने बताया थोड़ी पहले कि 3 बज के 1 मिनट से लेकर 3 बज के 59-60 मिनट तक कोई भी टाइम हो सकता है। तो हमें ये तो कंफर्म है कि 3 और 4 बजे के बीच का मतलब क्या होगा, 3 से 4 के बीच में मतलब 3 बजे कुछ मिनट होंगे, लेकिन ये पता नहीं कितने मिनट होंगे। तो हम m का मान नहीं पता, तो हम 30 इंटू एच का मान कितना है, एच का मान है हमारा 3 बजे माइनस 11/2 इंटू एम का मान कितना है वो पता नहीं है, तो हम 11 ही रहने देंगे। इसको हम सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ हो जाएगा 75, 30 या 90 को हम इस साइड ले आएंगे तो माइनस 90 हो जाएगा, 30 या 90 इधर आके माइनस 90 हो गया, और इक्वल टू में यहाँ रह जाएगा 11/2 इंटू एम। इसको हम सॉल्व कर देंगे। 90 में से अगर 75 चले गए तो कितने बचे, 15 बचे, वो भी माइनस के, इक्वल टू माइनस के 11/2 एम। माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो एम का मान कितना आ जाएगा, एम का मान हो जाएगा 15 दूनी 30 बटे 11, भाग लगा देंगे तो 11 दूनी 22, कितना आ गया 22 बार, बचा कितना 8 बटे 11। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये आंसर क्या हो जाएगा, तो हम कह सकते हैं 3 बजकर 2 मिनट 2 सही 8 बटे 11 मिनट। तो एक आंसर तो हमारा ये होगा। अब हम देखेंगे कि ऑप्शन में तो दिया ही नहीं है, तो हम इसको दोबारा से करेंगे। थीटा बराबर अब इस बार क्या है, हमने पहले घंटे लिए थे, मिनट बाद में लिए थे, इस बार हम मिनट पहले ले लेंगे 11/2 एम माइनस 30 इंटू एच, क्योंकि हमें जो यहाँ पे टाइम दिए हुए हैं वो ऐसे टाइम दिए हुए हैं जिसमें एक बार मिनट की सुई पीछे दी हुई है और एक बार 2-3 बार मिनट की सुई आगे दी हुई है। तो हमें पता नहीं था कि मिनट की सुई पीछे है या आगे है, ठीक है। तो यहाँ हम 2 बार निकाल के देखते हैं, एक बार आगे पीछे करके देख लेते हैं। तो यहाँ जाएगा 75 डिग्री माइनस 11/2 इंटू एम का मान पता नहीं है, 30 इंटू एच का मान कितना है, 3 और 4 बजे कितना एच मान 3 बज के कुछ मिनट है। तो यहाँ जाएगा 75 बराबर 11 बटे, इसको मैं ऐसे कर सकता हूँ 75, और इस माइनस को मैं इधर ले आऊँगा 30 या 90, तो इधर आके जाएगा प्लस का 90 इक्वल टू यहाँ रह जाएगा 11/2 एम। तो हम इसको मान सकते हैं, ये कितना हो जाएगा, ये जाएगा हमारा 165 इक्वल टू 11/2 एम। 11 से काट देंगे, 11 से 15 बार कट जाएगा, तो m बराबर हो जाएगा यहाँ पे m बराबर हो जाएगा 30। तो हम कह सकते हैं इसका आंसर कितना हो जाएगा 3 बजकर 30 मिनट, मतलब ये हमारा आंसर हो जाएगा।
आपको इसको एक बार प्लस में और एक बार माइनस में करके करना पड़ेगा। मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि एक बार इसको आगे एक बार इसको पीछे रख के। ये ऐसा क्यों हो रहा है, थोड़ी देर पहले मैंने समझाया था कि आंसर जो माइनस में आ रहा था वो हमारी किस गलती की वजह से आ रहा था कि माइनस में क्या है, हमको ये ध्यान रखना पड़ता है कि कौन सी सुई आगे है। ये दोनों ही आंसर सही है, ये दोनों ही आंसर बिल्कुल सही हैं, गलत इनमें से एक भी नहीं है, लेकिन ऑप्शन में कौन सा दिया होगा इस पर डिपेंड करेगा हमारा आंसर। तो ऑप्शन में हमें 3:30 दिया हुआ है, तो ये वाला आंसर सही होगा। जैसे मैं एक क्वेश्चन और लेता हूं, आप समझ गए होंगे, बहुत आसान सा है। जैसे एक क्वेश्चन ये दिया हुआ है 7 और 8 बजे के बीच में कब घंटे और मिनट की सुइयों के बीच का कोण 45 डिग्री होगा, और हमें ये समय दिया हुआ है। तो आप समझ सकते हो कि 7 और 8 के बीच में, जैसे मैं बनाऊंगा 9, 8, 7 और 6, तो 7 और 8 के बीच में घंटे की सुई तो 7 और 8 के बीच में होगी। अब मिनट की सुई यहाँ पे 35 दी हुई है तो मिनट की सुई पीछे होगी, एक बार 30 भी दी हुई है तो यहाँ पीछे होगी, और एक बार दी हुई है 46 तो आगे भी होगी। तो इसका मतलब क्या होगा, एक बार मिनट की सुई पीछे भी दी हुई है ऑप्शन में, एक बार आगे भी दी हुई है। तो हमको दोनों सवाल करने पड़ते हैं, नहीं तो हम यहाँ से अंदाजा लगा लेते हैं कि मिनट की सुई कहाँ पर है। अगर मिनट की सुई, सारे ऑप्शन ऐसे दिए हुए हैं जिसमें मिनट की सुई आगे है, तो आप मिनट पहले लोगे, 11/2 मिनट पहले लोगे और 30 × h बाद में ले लोगे। और अगर सारे ही मिनट पीछे होंगी, मिनट की सुई पीछे होंगी, तो आप मिनट की सुई बाद में ले लोगे। लेकिन यहाँ पे अभी दोनों दिए हुए हैं तो हमको दोनों ही करने पड़ेंगे। तो हम कर लेते हैं, जैसे हम थीटा बराबर एक बार लेते हैं 30 × h माइनस 11/2 × m, और एक बार ले लेते हैं हम थीटा बराबर, ये थीटा मतलब कोण है, ये थीटा क्या है, ये कोण है, तो कोण बराबर एक बार ले लेते हैं 11/2 × m माइनस 30 × h। टाइम क्या है, 7 और 8 बजे के बीच पूछा है उन्होंने, 7 और 8 बजे के बीच। तो आप जानते हैं कि 7 और 8 बजे के बीच का मतलब होता है कि 7:01 से लेकर 7:60 मतलब 8 बजे तक के बीच में 7 बजे कुछ मिनट होंगे, चाहे वो 30 मिनट हो, 35 मिनट हो, मतलब ऑप्शन में दिया है ना। आप यहाँ ऑप्शन में ध्यान दे लो, या फिर डायरेक्ट समझ सकते हो कि 7 बजे से 8 बजे के बीच का मतलब होता है कि 7 बजे कुछ मिनट होंगे, तो 7:m मान लेते हैं। कितना मान लेते हैं, m मिनट। तो मैं घंटे का मान तो पता है, m का नहीं पता। तो थीटा कितना है, थीटा है हमारे पास 45 डिग्री, थीटा कितना है 45 डिग्री। तो यहाँ लिखते हैं 45 बराबर 30 × h का मान कितना है 7 माइनस 11/2 × m। तो 3 7 21, 210 हो गया, इसको हम इधर ले आएंगे तो जाएगा 45 माइनस 210 इक्वल टू हो जाएगा 11/2 × m, और ये काय का रहेगा, माइनस का ही रहेगा। यहाँ हम घटाएंगे तो 45, 210 में से अगर 45 चले जाएंगे तो यहाँ कितना बच जाएगा, 165 बच जाएगा। कितना बच जाएगा यहाँ पे, 165, क्योंकि अगर 200 में से 40 जाते तो 60 बचते, 10 ज़्यादा हैं तो 65 बचेंगे, ठीक है। इक्वल टू यहाँ हो जाएगा माइनस के 11/2 m, ये भी माइनस का ही बचेगा। 11 से काट देंगे कितने बार, 15 बार, और माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो m बराबर कितना हो गया, 15 दूनी 30 मिनट। m का मान कितना आ गया, 30। तो हम कह सकते हैं कि 7:30 हमारा आंसर होगा। और ऑप्शन में भी दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, लेकिन अभी हम टिक नहीं करेंगे, हम देखेंगे कि एक समय और दिया हुआ है और यहाँ बी एंड सी बोथ दिया हुआ है, तो हो सकता है कि बी और सी दोनों ही हों। अभी हमारे पास सिर्फ सी आंसर आया है 7:30, तो हम इसको भी निकाल के देखेंगे एक बार। तो थीटा का मान रखेंगे 45 इक्वल टू 11/2, m का मान पता नहीं है, माइनस 30 × h का मान कितना है 7। इसको हम इस साइड ले आएंगे तो जाएगा 45 प्लस 210 इक्वल टू यहाँ रह गया 11/2 × m। अब इनको हम जोड़ देंगे तो ये जाएगा 255, 255, और 2 को हम ऊपर ले आएंगे तो बटे में हो गया 11 इक्वल टू m। तो m बराबर हम लिख सकते हैं यहाँ पे 255 दूनी कितना हो जाएगा, 510/2 11, 510/11। अगर हम भाग लगाते हैं इसमें तो 11 चौक 44, कितना बच गया, 11 चौक 44 बच गया, कितना 7, 70 हो गया, 70 हो गया, तो 11 छिंग 66 बच गया 4/11। तो ये 46 सही 4/11, तो हमारा ये भी आंसर आ गया। मतलब बी और सी दोनों ही आंसर आ गए। 7:30 भी हो गया और 7:46 4 सही 11 ये भी आ गया। तो हम टिक करेंगे बी और सी बोथ पे, दोनों पे, दोनों ही हमारे आंसर होंगे।
बात समझ में आ गई? उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब हम एक क्वेश्चन और लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। एक क्वेश्चन ये देखते हैं, इसमें लिखा हुआ है 2 और 3 बजे के बीच कब घंटे और मिनट की सुई के बीच 5 मिनट की दूरी होगी। तो इसमें हमें कोण नहीं दिया हुआ है, इसमें हमें कहा गया है कि कब 5 मिनट की दूरी होगी। तो 5 मिनट की दूरी का मतलब आप समझ सकते हैं, हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि 1 मिनट बराबर होता है, 1 मिनट बराबर कितना होता है, 1 मिनट बराबर होता है 6 डिग्री। तो 5 मिनट बराबर कितना होगा, 5 मिनट बराबर होता है 30 डिग्री। ये आपको डायरेक्ट भी पता है कि 12, 1, 2 में यहाँ 30 डिग्री का कोण होता है। तो 5 मिनट की दूरी का मतलब वो कह रहे हैं ये 30 डिग्री का कोण होगा। कितना होगा, 30 डिग्री का कोण होगा। तो यहाँ पे वो इनडायरेक्टली आपसे 30 डिग्री का कोण पूछ रहे हैं। 5 मिनट की दूरी का मतलब होता है 30 डिग्री का कोण। तो अब हम निकालते हैं इसमें 30 डिग्री का कोण। एक चीज़ हम देखेंगे कि यहाँ पे दिया है 2:14, देखो 2 और 3 बजे के बीच पूछा है, तो आप जानते हैं कि 2 बज के कुछ मिनट पे होगा। अब हमको पता नहीं है कितने मिनट होंगे, लेकिन होगा 2 बज के कुछ मिनट पे, क्योंकि 2 और 3 के बीच में। अब हम जरा सुई का अंदाजा लगा लेंगे कौन सी सुई आगे है। तो 2 बजकर दिया हुआ है, तो इसका मतलब ये हो गया कि घंटे की सुई तो क्या होगी, 2 बजे पे ही होगी। सारी घंटे की सुई कहाँ पे होंगी, 2 बजे पे होंगी। लेकिन ये दिया है 14, 16, 12 और 13 मिनट। तो अगर 2 पे होती तो 10 मिनट होता। अब अगर 12 पे है या 14 पे है तो 2 से आगे ही होगी। मिनट की सुई कहाँ पे होगी, आगे ही होगी। 16 मिनट होगी तो 3 से भी आगे होगी, 13 मिनट होगी तो यहाँ होगी, 12 मिनट होगी तो भी यहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर होते हैं 10 मिनट और 10 से आगे यहाँ होते हैं 15। तो 12 मिनट, 13 मिनट, 14 मिनट या 15 मिनट कहाँ होगा, मिनट की सुई हर कंडीशन में आगे ही होगी। तो यहाँ पे हमको कन्फर्म हो रहा है कि मिनट की सुई आगे है। तो हम पहले से ही थीटा बराबर ले लेंगे 11/2m - 30 × h। पहले से ही हमने मिनट की सुई आगे ले ली, तो इससे फायदा ये होगा कि हमको सवाल एक बार ही करना पड़ेगा। अब हम करके देख लेते हैं। तो थीटा कितना है, 30 डिग्री बराबर 11/2 × m का मान हमें पता नहीं है, -30 × h का मान कितना है, तो h का मान यहाँ पे है 2। तो ये हो गया 30 दूनी 60 और 60 माइनस के इधर लेके आएंगे तो इसमें जुड़ जाएंगे। तो 60 और 30 90 बराबर हो जाएगा 11/2 × m। तो m का मान यहाँ पे हो जाएगा 9 दूनी 18, 180/11। भाग लगाएंगे तो 11 एकम 11, कितना बचा 7, 70 हो गया। 11 × 66, कितना बचा 4/11। तो ये हो जाएगा 16 सही 4/11। मतलब इसका आंसर ये होगा। अगर टाइम ऐसे में आता है, सही बटे में अगर टाइम कभी आता है, तो इसकी एक ट्रिक और होती है डायरेक्ट देखने की। आपको इतना सवाल करना ही नहीं पड़ेगा अगर इस टाइप से आता है। तो हम क्या करते हैं, जैसे मान लो ये टाइम लिखा हुआ है, कितना लिखा हुआ है 2 सही 16 सही 4/11। तो ये जो मिनट में टाइम लिखा होता है ना, घंटे की बात नहीं कर रहे हैं हम घंटे की बात नहीं करेंगे। जो मिनट में टाइम लिखा हुआ है उस मिनट के टाइम का इकाई अंक, उस मिनट के टाइम का इकाई अंक और जो भिन्न दी होगी उसका अंश, न्यूमिनेटर, इन दोनों का जो टोटल है वो 10 होना चाहिए। इन दोनों का टोटल कितना होना चाहिए, 10 होना चाहिए। तो ये हमारा आंसर सही होगा। आप देखना चाहें तो इसमें चेक कर लेते हैं। जैसे हम देखेंगे कि यहाँ पे 4 और 5 क्या 10 हुआ, नहीं, तो ये गलत है। यहाँ पे 2 और 3 5, ये भी गलत है। यहाँ पे 3 और 6 9, ये भी गलत है। सिर्फ इसी आंसर में 6 और 4 10 हो रहा है। तो हम इसको डायरेक्ट भी देख सकते थे कि कौन सा आंसर होगा। ऐसा ही मैं एक क्वेश्चन और लिखता हूं। अब ये तो टाइम दिए हुए हैं, इसमें 0 डिग्री, 90 डिग्री और 180 डिग्री इसके क्वेश्चन और आते हैं। तो उसको हम इस फॉर्मूले की सहायता से भी कर सकते हैं और उसके लिए हम डायरेक्ट फॉर्मूले भी लगा सकते हैं। इस फॉर्मूले की सहायता से भी कर सकते हैं और उसके लिए हम डायरेक्ट फॉर्मूले और भी लगा सकते हैं। तो हम देख लेते हैं। कोण में लास्ट क्वेश्चन और देखते हैं। एक क्वेश्चन दिया हुआ है, किस समय 2 और 3 बजे के बीच घड़ी की सुइयां 180 कोण पर स्थित होंगी। 180 समझते हैं आप, 180 का मतलब होता है दोनों सुइयां ऐसे के विपरीत। कितनी होंगी, दोनों सुइयां होंगी विपरीत। हालांकि मैं समपाती रेखाएं या 0 डिग्री या अध्यारोपित वाला विपरीत वाले सवाल कब विपरीत होंगी और कब लंबवत होंगी,
तो मैं ये वाले सवाल अगली वीडियो में लूँगा, तो आप अगली वीडियो जरूर देखें। तो ये सवाल मैं अगली वीडियो में लूँगा। लेकिन एक क्वेश्चन मैंने 180 डिग्री का, ये 180 डिग्री यही होता है विपरीत वाला, तो 180 डिग्री का मैंने एक क्वेश्चन इसमें ले लिया है, क्योंकि एंगल से भी हम निकाल सकते हैं। इसके मैं डायरेक्ट तरीके भी बताऊंगा निकालने के, तो अगली वीडियो में हम देखेंगे इसको। फिलहाल ये देखते हैं कि 180 डिग्री कोण पे होंगी। तो आप समझें जरा कि अगर मैं 2 और 3 के बीच में 180 डिग्री कोण चाहता हूं, तो सुई, घंटे की सुई तो 2 और 3 के बीच में होगी, 2 और 3 के बीच में। और मैं अगर मिनट की सुई चाहता हूं, तो मिनट की सुई कहां पर होगी? मिनट की सुई यहां से 7 और 8 और 9 के बीच में होगी। कितने? 8 और 9 के कहीं बीच में होगी। तो हम समझ सकते हैं कि 2:40 के आसपास कोई समय होगा, 2:40, 41, 42 मिनट के आसपास कोई समय होगा। तो हम देखेंगे कि 2:10 तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि एक दूसरे के ऊपर आ जाएंगी, 180 होगा नहीं, 2:10 भी नहीं होगा। तो हम जरा इसको देखते हैं कि इन दोनों में से कोई हो सकता है। अब हमें कंफर्म नहीं है कौन सा, तो हम देखते हैं। पहले मैं एक बार बता देता हूं इसको फॉर्मूले से निकाल के। तो हम क्या करेंगे, थीटा इक्वल टू ले लेंगे 11/2 इंटू m माइनस 30 इंटू h। मैंने इस बार मिनट पहले क्यों लिया है, क्योंकि आप समझ रहे हैं ना कि बड़ी सुई कहाँ पे है? 8 और 9 के बीच में है, और छोटी सुई कहाँ है? अभी 2 पे ही है, 2 और 3 के बीच में। तो छोटी सुई पीछे है और बड़ी सुई कहाँ पर है? आगे है। मतलब मिनट की सुई आगे है, इसलिए मैंने मिनट पहले ले लिया है, घंटे बाद में लिए हैं। और ये यहाँ पे थीटा कोण दिया हुआ है, तो थीटा में लिख देता हूँ 180 इक्वल टू 11/2 इंटू। अब मैं टाइम देखता हूँ, तो 2 और 3 बजे के बीच पूछा है, इसका मतलब 2 बज के कुछ मिनट होंगे। अब हमें पता नहीं है कितने मिनट होने वाले हैं, तो 2 बज के कुछ मिनट होंगे। तो हमें घंटे तो पता है लेकिन मिनट नहीं पता, तो मिनट में ऐसे ही रखूंगा माइनस 30 इंटू एच का मान कितना हो गया? 2। ये हो गया 30 दूनी 60 माइनस के, इसको मैं इधर ले आऊंगा तो प्लस 60 हो जाएंगे। तो यहाँ हो जाएगा 240 बराबर 11/2 इंटू m। तो m का मान कितना हो जाएगा यहाँ पे? 40, 28 दूनी 24 दूनी 48, 480/11। अगर मैं भाग लगाऊंगा तो 11 चौक 44 बचा 40, 11 × 3 = 33, कितना बचा? 7 बटे में कितना? 11। तो आप देख रहे हैं कि ये हमारा आंसर आ गया, 2:43 सही, 7/11 बजे इतना हो जाएगा। ठीक है, अब इसको हम डायरेक्ट भी कर सकते थे, इस सवाल को हम डायरेक्ट कर सकते थे। तो हमने पहले ही समझ लिया कि 2:10 पे तो इसका टाइम होगा नहीं, क्योंकि 2:10 पे क्या होंगी? दोनों सुइयां 2 के ऊपर ही आ जाएंगी, तो 2:10 पे तो विपरीत होंगी नहीं। हमें क्या चाहिए? 180 डिग्री का कोण चाहिए, तो 2:10 पे तो बराबर होंगी नहीं। और हमने अभी थोड़ी देर पहले ट्रिक सीखी थी कि बाकी समय जब दिया होता है तो यहाँ पे इकाई अंक, यहाँ पर इकाई अंक और यहाँ पर अंश, इन दोनों को जोड़ने पर 10 होना चाहिए। तो क्या यहाँ पे 10 हो रहा है? नहीं हो रहा, ये तो है ही नहीं 2:10 पे। क्या यहाँ पे इकाई अंक और इन दोनों को जोड़ने पे 10 हो रहा है? नहीं हो रहा। यहाँ पे इकाई अंक और इन दोनों को जोड़ने पे 10 हो रहा है, इसका मतलब यही आंसर होगा। ठीक है, तो ऐसी ही ट्रिक देखने के लिए पूरी वीडियो आप जरूर देखें, और हम पार्ट 2 भी लेके आएंगे, पार्ट 2 का भी पूरा देखें। क्लॉक बहुत सिंपल तरीके से पढ़ाया है मैंने इस बार, और बहुत ही सरल तरीके से कंसेप्ट भी समझाया है और ट्रिक भी समझाई है। इसका आप पार्ट 2 जरूर देखें। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगली वीडियो में हम फिर मिलते हैं इसके पार्ट 2 के साथ में। और इसके 2 टाइप और रह गए हैं। 2 टाइप कौन से हैं? जिसमें एक तो संपाती रेखाएं, विपरीत रेखाएं, लंबवत रेखाएं। दूसरा, कितने बार लंबवत होंगी, कितने बार 90 डिग्री कोण बनाएंगी, कितने बार 0 डिग्री बनाएंगी, कितने बार एक दूसरे के ऊपर होंगी, ये वाले क्वेश्चन आते हैं। और एक घड़ी की जो स्पीड कम ज़्यादा हो जाती है, समय में त्रुटि के जो क्वेश्चन आते हैं वो हम करेंगे। तो हम पार्ट 2 में मिलते हैं। तब तक अपना ख्याल रखिए, अच्छे से रहिए और घर में ही रहिए। धन्यवाद।